नमस्ते, वेलकम टू फिटबॉय चैनल। आज मेरे को अमेज़ोन से मेरा कोरियर मैंने ऑर्डर किया था द रिंग, तो मैं उसका आज अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। लेट्स सी वो कैसे आता है। तो ये है मेरा वो अनबॉक्सिंग जो मेरे को आज ही डिलीवर हुआ है। उसको हम लोग कटर से खोलेंगे और देखेंगे कि वो कैसा रिव्यू हुआ है। तो लेट्स स्टार्ट इट। तो आराम से खोलिए पैकेज। तो ये ऐसे खुल जाएगा। तो यू विल गेट द स्मॉल बॉक्स। इस पर आपको दिखाई देगा फ्लिपकार्ट अमेज़ॉन पे आपको सब में मिल सकता है ये रिंग। तो अभी इसको ओपन करता है। तो इसके चारों बाजू में टेपिंग्स की हुई है। तो टेपिंग के लिए बी केयरफुल, हाथ कट सकता है। तो आपको इतना छोटा पैकेट में मिलेगा। लेट्स ओपन इट। इस पर भी टेपिंग है। इसको दूर कर देते हैं। सो दिस इज द रिंग, अ लायन रिंग। सो ये कुछ ऐसी लगती है, द लायन रिंग। सो गाइस, ये मेरा पहला वीडियो है। तो जितना से जितना लाइक करो, शेयर करो, और आपको मेरे और लेटेस्ट वीडियोस चाहिए तो मेरे बेल आइकन पे घंटे को दबाना भूलना नहीं। सो कीप वॉचिंग।